बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बलगम का इलाज काली मिर्च से। सीने की बलगम रेशे से फेफड़े बंद हो जाते हैं, जिससे दमा हो जाता है या थोड़ी बहुत सांस की तकलीफ हो जाती है। तो अगर आपको भी ऐसा कोई मसला है, आपको बलगम का मसला है या फिर सांस की तकलीफ है, तो आपने करना क्या है, 7 काली मिर्चें फजर असर पानी के साथ 5 हफ्तों तक आपने इस्तेमाल करने हैं। इंशाल्लाह फाका होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल हेल्थ क्लिनिक।